तो दोस्तों आप लोग भी जब यात्रा करते हैं, कहीं जाते हैं, तो आप लोग ट्रेन स्टेशन पे जब पहुँचते हैं वहाँ पर, तो आपको ये नहीं पता होता है कि आपका चालू डिब्बा कहाँ लगेगा। तो प्ले स्टोर पे जाइए और बेयर माई ट्रेन पे क्लिक कीजिए, एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगा और यहाँ पर देखिए अपने ट्रेन नंबर को आप यहाँ पर सर्च कीजिए कहाँ से कहाँ तक जाना है। ठीक है, आपका जैसे ही ट्रेन नंबर यहाँ पर सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ तरीके से इंटरफेस खुलेगा। अपनी जो आपकी गाड़ी है यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इसको क्लिक कीजिए और यहाँ पर अलार्म के बगल में एक बैठा हुआ आदमी सीट पे दिखाई दे रहा है। तो उसको क्या करना है, उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जनरल कोच का भी यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा, कितना डिब्बा, अगर चालू डिब्बा पीछे लगा है कि आगे लगा है, आपको यहाँ पर सब पता चल जाएगा। तो यहाँ देखिए चालू डिब्बा पीछे लगा हुआ एक डिब्बा। ठीक है, तो वहाँ पर आप जो है यहाँ पर जाके बैठ सकते हैं और आराम से अपनी सीट को आप वहाँ पर कर सकते हैं।